गाइस, नमस्ते। मैं सुमित्रा सिंपल लाइफ से बोल रही हूँ। आप सबको मेरे चैनल को स्वागत है। और कैसे हो गाइस? आई होप कि सब ठीक ठाक हो। मैं भी ठीक ठाक हूँ। आज 5 मार्च है। पहले तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद मेरे चैनल को देखने के लिए और मुझे इतना सपोर्ट करने के लिए। और आपको बहुत बहुत थैंक यू कि आप मेरे चैनल को देखते हो। और जो मेरे दोस्तों मुझे देख रहे हैं अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब मी एंड वॉच माई वीडियो फुल्ली। और मोस्ट इम्पोर्टेंट ये है कि आप लोग मुझे कमेंट करिए वीडियो में। जिससे भी लगता होगा आपको, मैं बुरा नहीं मानूंगी। बुरा हो तो भी पक्का बुरा ही लिखिए प्लीज़। कुछ तो कुछ लिखिए, कुछ ना कुछ लिखिए। जैसे भी आपको लग रहा होगा तो मुझे कमेंट करके बताइए। आपकी कमेंट में मुझे एक इनकरेजमेंट मिलेगा और इस तरह आई होप कि आप मुझे सपोर्ट करते रहेंगे। और आपकी सपोर्ट के बिना तो कुछ भी नहीं हो पाएगा। तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करते रहिए और मैं कैसे मेरी चैनल को थोड़ा ग्रो कर पाऊँगी। इसलिए आपके पास अगर कोई टिप्स हो तो मुझे बताना ज़रूर। गाइस, ये ना हमारे घर के पास में जो सब्जी मंडी है, ये उसका नज़ारा है। हम कल शाम को गए थे सब्जी लाने के लिए, तो मैं सोचा थोड़ा वहाँ का भी क्लिप ले लूँ, आपको दिखा देती हूँ कि हमारे तरफ ऐसे ही होता है। देखो किस तरह का व्यू है। देखो मैं पूरा लेके आई हूँ, बहुत बड़ा सा मार्केट है, ओनली सब्जी का ही है। देखो वहाँ का नज़ारा कैसे लग रहा है। अभी मैं यहाँ पे टमाटर ली हूँ। बहुत कल सस्ता था सब्जी बाज़ार में, क्योंकि हम थोड़ा इवनिंग में गए थे ना, शाम हो गया था, इसलिए बहुत ही सस्ता था। सब कुछ सस्ता था। मैं भी बहुत सारा सब्जियाँ लेके आई। ये ना जो है देसी टमाटर होती है ना, फ्लॉपी वाला, बहुत ही जूसी जूसी, वो टमाटर था कल, बहुत अच्छा टमाटर था। अभी मैं प्याज भी ले रही हूँ। हमारे यहाँ पे अभी प्याज भी सस्ता हो गया है। मटर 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 वजह से काफ़ी सारा सस्ता हो गया है। 20 रुपए किलो मटर हो गया, 20 रुपए किलो। भी चाव बुझ जाता है। 30 रुपए किलो जी। यहाँ पे 30 रुपये किलो। बस। और अभी इवनिंग का टाइम है ना, हम आ गए घर में। तो मैं बस सारा काम ख़त्म कर ली, चाय बच्चों को पिला दी दूध फूद, और हम भी थोड़ा चाय पी ली। ये देखो मैंने, मेरा सबसे बड़ा काम होता है ये कि फ्रिज में ये सब्जी को सेट करना। मुझे तो बहुत टफ लगता है गाइस। पता नहीं आपको कैसे लगता होगा। मैं क्या करती हूँ ना, जब जाती हूँ तो मार्केट, मुझे ये लगता है कि मैं सब ले लूँ। मैं बहुत ज़्यादा सब्जी लेके आती हूँ। तो फिर मेरे जो है देखिए छोटा सा है मेरे फ्रिज, सिंगल डोर का है, छोटा सा है, और उसमें से जगह नहीं होता। फिर भी बस एडजस्ट करना बहुत ही मुश्किल होता है। मैं थोड़ा जो पुराना सा सब्जी था ना वो बचा कुचा, उसका मैं निकाल दिया। मैं क्या करती हूँ, जब मैं नया लाती हूँ सब्जी, थोड़ा उसको फ्रिज को निकाल के पोंछ लेती हूँ। क्योंकि ऐसे तो टाइम नहीं मिलता है ना पूरा पूरा निकाल के क्लीन करना। तो जब मेरा कम हो जाता है ना सब्जी, तो उस टाइम पे मैं नया चीज़ रखने के पहले ही उसको थोड़ा क्लीन कर लेती हूँ। तो ये थोड़ा आसान हो जाता है। और गाइस, आपके लिए ना एक टिप है। देखो अगर आपकी फ्रिज में से बदबू आता होगा या आप उसको क्लीन नहीं कर पाते होगा ना, तो आप क्या करना, एक जो न्यूज़पेपर होता है, घर में तो पड़ा होगा ना, एक न्यूज़पेपर को लेना, उसको थोड़ा सा गीला करके और मोड़ मार के उसको लेके फ्रिज के आपके सेंटर में बिल्कुल रख लेना है। आपको रख के छोड़ देना है, बस 1-2 दिन के लिए छोड़ देना है। उसके बाद में जो आप निकालोगे न्यूज़पेपर को, तो सारा बदबू चला गया होगा। बस ऐसे ही एक बार करके देखिएगा मेरे गाइस, आपको बिल्कुल भी पता नहीं होगा कि हाँ मेरे फ्रिज क्लीन है कि नहीं है। कर लिया होगा। ये देखो मैंने सारा मेरे जो सब्जी था मैं उसको कर लिया हूँ, सेट कर लिया हूँ फ्रिज में। और मेरे दोनों बच्चे मेरे आगे पीछे लगे हैं, मम्मी ये करो, मम्मी वो करो। अभी हो गया है मेरा सारा काम रात का। तो बस हम जा रहे हैं, डिनर करेंगे और खा पी के सो जाएंगे गाइस। और आप भी जाओ, खा पी के सो जाओ। अभी के लिए गुड नाइट। ये मेरे कल का क्लिप था, मैं आज आपको दिखा लिया। तो प्लीज़ गाइस, हेल्प मी एंड सब्सक्राइब मी एंड वॉच माय वीडियो प्लीज़।